एक थी सीता जो रावण के लंके में भी रहकर जपती थी सिर्फ राम के नाम की माला। और एक है अब की पत्नी जिसने अपने पति के साथ वचन न निभाकर उसे 15 टुकड़ों में काट डाला। यही है कलयुग की वो ज्वाला जिसने पति और पत्नी के रिश्ते की डोर को ही जला डाला।